अगर आप एक अंतरिक्ष यान को ब्रह्मांड के किनारे तक ले जाते हैं तो आपको क्या मिलेगा? खैर, अंतरिक्ष वास्तव में समाप्त नहीं हो सकता है, बल्कि यह विभिन्न ब्रह्मांडों में विभाजित हो सकता है, जिनमें से प्रत्येक में एक अलग वास्तविकता हो सकती है। या आप खुद को वहीं पा सकते हैं जहां से आपने शुरू किया था, क्योंकि अंतरिक्ष वास्तव में एक अनंत लूप में मौजूद हो सकता है जो हर दिशा में मुड़ता है। लेकिन यह संभव है कि यह सब एक अति बुद्धिमान प्राणी द्वारा बनाई गई एक सिमुलेशन मात्र हो। किनारे तक पहुंचने से कार्यक्रम की सीमाएं उजागर हो जाएंगी, एक कोड की दीवार से टकराते हुए जिसे आप कभी नहीं तोड़ सकते।